Next topic is finding square root of a number using division method. पहले हमने देखा repeated subtraction से square root निकाल सकते हैं. Second method हमने देखा कि prime factorization से square root निकाल सकते हैं. ये final method है using division method. Okay? अब इस division method के लिए हमें कुछ concepts याद रखने पड़ेंगे. ये वो concept है number of digits in perfect square and number of digits in its square root. अगर perfect square में number of digits होंगे n, हाँ, तो ये होंगे number of digits in its square root. ये भी change होंगे. If n is even, तो square root में number of digits होंगे n by 2. And if n is odd, तो square root में number of digits होंगे n plus 1 by 2. For example, अगर perfect square के number of digits है 4, 4 is even, right? तो square root में number of digits होंगे 2. अगर perfect square में number of digits होंगे 5, 5 है odd, तो answer क्या होगा? Square root में उसके number of digits क्या होंगे? 5 plus 1 by 2, यानि 6 by 2, that is 3. Okay, and so on. ये याद रखिए बस, perfect square में अगर number of digits n होंगे, तो if n is odd, तो square root के number of digits होंगे n plus 1 by 2, and if n is even, तो square root के number of digits होंगे n by 2. Okay? तो ये concept हमेशा याद रखिए, this is very important for division method. Division method का example लेते हैं, consider this question, 529. 529 का हमें square root निकालना है division method से. अभी division method में first step जो है, उस वो number को लीजिए 529 and divide it in parts from right side. Units place के side से उस number को हम parts में divide करेंगे, जैसे कि हर part में minimum दो numbers होने चाहिए. ये first part, ये second part. Okay? Number को side में लेंगे, उस number को divide करेंगे दो parts में. दो parts या फिर जितने भी parts हो, उस number को कुछ parts में divide करेंगे, starting from right, जैसे कि हर part में minimum दो numbers होने चाहिए. Okay? मिनिमम और मैक्सिमम दो नंबर्स होने चाहिए. सॉरी, मैक्सिमम दो नंबर्स. तो यहां पे हमने 529 को डिवाइड किया. ये फर्स्ट पार्ट दो नंबर्स का 29 एंड सेकंड पार्ट इज 5. ओके, फिर 529 को इस फॉर्म में लिखेंगे. डिवीजन मेथड का ये फॉर्म है. ओके, दिस इज फर्स्ट पार्ट, दिस इज सेकंड पार्ट. ओके, पहले फिर फर्स्ट पार्ट देखिए. फर्स्ट पार्ट है 5. पहले हम फर्स्ट पार्ट के ऊपर ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड के पार्ट के ऊपर 5 के ऊपर. ओके, तो अभी फर्स्ट ऑपरेशन जो है हमारा, ऐसा नंबर ढूंढना है हमें जो परफेक्ट स्क्वायर है और जो 5 से छोटा है, व्हिच इज क्लोजेस्ट टू 5, स्मॉलर देन 5 एंड परफेक्ट स्क्वायर. क्लोजेस्ट टू 5, स्मॉलर then 5 and perfect square. Okay, ये तीन चीजें हमें, ऐसा नंबर ढूंढना है which is closest to 5, smaller than 5 and a perfect square. अब perfect square जो कि 5 से छोटा है और 5 से closest है, वो कौन सा है? 4, क्योंकि 5 lies between two perfect square, 4 and 9, right? 4 is 2 square, 9 is 3 square, right? So, number which is a perfect square and closest to 5 and smaller than 5, kaun sa hoga? 2 square, yani 4, right? So, here we can write, hame 4 mangta hai, right? So, 5 minus 4 karenge, 4 ko hum 2 2 za kar sakte hai, 2 2 za, 4, bacha yaha pe 1, right? So, first step, उस number को side में लेंगे, from the right, उस number को divide करेंगे parts में, जैसे कि maximum number of digits in each part is 2, right से ये first part, 2 numbers का, second part. फिर 529 को इस form में लिखा, 529, ये एक part और ये एक part, फिर पहले 5 के ऊपर operation करेंगे, सबसे left part के ऊपर. So, 5 के ऊपर operation करने के लिए हमें ऐसा number चाहिए, that is closest to 5, smaller than 5 and perfect square. 5 lies between two perfect square,
4 and 9, that is 2 square and 3 square. So closest to 5, 4 or 9 hai, right? Perfect square closest to 5 are 4 and 9. But smaller than 5 kya hai? 4, right? That is 2 square. So 2 square, 2 into 2 is 4. So 5 minus 4, mila 1. 1 milne ke baad, hum ye 29 hai, usko niche lenge. 29. Okay? Aur yahan pe, we put a number, jaise ki it should be 2 into this number, yani 2 into 2, 4. Right? हमने 5 minus 4 1 लिखा, उसके बाद जो बचे हुए दो numbers है, उनको नीचे लाया, right? हुआ 129, 129. इसके बाद 2 के यहाँ इस dash के नीचे कौन सा number लिखना है? We have to write a number such that this number into 2 gives this. 2 into 2 gives 4, तो हमने 4 लिखा, right? इसके बाद यहाँ पे एक dash कीजिए और यहाँ पे एक dash. 4 के बाद जो dash है, वहाँ जो number आएगा, that should be equal to 2 के बाद जो dash है. ये these two digits, these two numbers जो यहाँ dash में आएंगे, that will be same. ये वाला dash और ये वाला dash. तो यहाँ पे we have to find a number x, मतलब कोई भी number हो, such that ये number into ये number gives this number. यानी for example हमने यहाँ पे for example number डाला 2. For example समझो ये है 4. ओके यहाँ पे समझो हमने नंबर डाला 3 नंबर डाला फॉर एग्जांपल 43 इनटू 3 शुड बी 129 आ रहा है 3 3 9 4 12 129. तो पहले क्या किया नंबर को साइड में लिया राइट साइड से पार्ट्स में डिवाइड किया ऐसे पार्ट्स में डिवाइड किया जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम नंबर डिजिट्स है 2 फर्स्ट सेकंड दो पार्ट में डिवाइड हुआ उन्हें इस फॉर्म में लिखिए फिर 5 पे ऑपरेशन करेंगे 5 lies between two perfect square numbers 4 and 9 2 square and 3 square इसमें से ऐसे perfect square number को ढूंढो which is closest to 5 and smaller than 5 and is a perfect square closest to 5 smaller than 5 है 4 or 9 but less than 5 है 2 square that is 4 तो 2's are 4 5 minus 4 बचा 1 29 को वैसे ही नीचे लेके आएंगे right 129 यहाँ पे जो नंबर लिखेंगे, it will be decided by जो यहाँ पे नंबर है, multiplied by 2 will be 4, right? 4 के बाद एक dash लिखेंगे और इस 2 के बाद एक dash लिखेंगे. Number here will be same as number here. इस dash में जो नंबर आएगा, it will be same as इस dash का नंबर, okay? And ये dash का नंबर कैसे निकालेंगे? ये dash का नंबर निकालने के लिए 4 और ये dash multiplied by dash will be equal to 129. मतलब 4 dash जो number है multiplied by ये dash का जो number है that should be equal to 129. Okay? तो वहाँ पे अभी यहाँ पे हमें product चाहिए 129, right? So यहाँ पे हमने 3 डाल के देखा, 4 dash के जगह भी 3 डाला, 43 into 3 is 129. So यहाँ पे आएगा 3. यहाँ पे भी आएगा 3 और minus 129 that will be equal to 0 right so finally we can write हमारा final answer होगा ये 23 finally we can write square root of 529 will be equal to 23 this is the answer ये division method है first step number को side में लीजिए राइट साइड से उसे पार्ट्स में डिवाइड कीजिए जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स होंगे 2 ये एक पार्ट 2 डिजिट्स 1 डिजिट ओके इसको इस फॉर्म में लिखा 5 पे ऑपरेशन करेंगे सबसे पहले सबसे लेफ्ट हैंड साइड के नंबर पे 5 पार्ट पे 5 का ऑपरेशन किया 5 पे 5 लाइज बिटवीन टू परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स 4 एंड 9 हमें यहां पे कौन सा नंबर लिखना है नंबर व्हिच इज क्लोजेस्ट टू 5 स्मॉलर देन 5 एंड अ परफेक्ट स्क्वायर Closer than 5, closest to 5 and perfect square hai 4 or 9, right? 2 square and 3 square. Smaller than 5 aega 2 square, that is 4. So, yaha pe 2 into 2 gives 4. So, 5 minus 4 bacha 1. 1 bacha, 29 ko waise hi niche leke aayenge, 129. Yaha pe kaunsa number likhenge? Jo upar ka number hai, usko multiply by 2 ke jo answer aega, wo yaha pe likhenge.
यहाँ पे 2 इंटू 2 आया 4, यहाँ पे लिखा 4, उसके बाद करेंगे एक डैश और इस 2 के बाद करेंगे एक डैश। इस डैश में, डैश में जो नंबर आएगा इट विल बी सेम जो इस डैश में आएगा, राइट। सो डैश का नंबर निकालने के लिए हमें क्या करना है, ये जो नंबर आएगा मल्टीप्लाइड बाय इस डैश का नंबर शुड बी इक्वल टू 129, यानी 4 डैश मल्टीप्लाइड बाय डैश इज इक्वल टू 129। तो हमने यहाँ पे 3 डाल के देखा, 43 इंटू 3 क्या आया, 43 इंटू 3 129। सो डैश इस जगह पे आएगा 3, सो 43 23, 129 माइनस 129 विल बी 0, राइट। सो आवर आंसर इज 23, यानी रूट ऑफ 529 इज 23। इसके और कुछ एग्जांपल्स देखते हैं जिससे क्लियर हो जाएगा हमें इस मेथड को कैसे सॉल्व करना है। नेक्स्ट हम देखते हैं डिवीजन मेथड का 4096। फर्स्ट स्टेप, नंबर को साइड में लीजिए, 4096 डिवाइडेड इनटू पार्ट्स फ्रॉम राइट, जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम 2 डिजिट नंबर हो, फर्स्ट पार्ट सेकेंड पार्ट, ओके 96 पार्ट 48 पार्ट, इस फॉर्म में लिखिए 4096, ओके 2 पार्ट्स, राइट। अभी 40 है तो फर्स्ट स्टेप हम इसके ऊपर ऑपरेशन करेंगे, 40 के ऊपर वी नीड ए नंबर जो कि परफेक्ट स्क्वायर है एंड इट इज क्लोजेस्ट टू 40 एंड स्मॉलर देन 40। वी कैन से द 40 लाइज बिटवीन 36 एंड 49, राइट। सो 40 इज 6 स्क्वायर एंड 7 स्क्वायर, राइट। 40 लाइज बिटवीन 2 परफेक्ट स्क्वायर, 36 एंड 49, 36 का है 6 स्क्वायर, 49 है 7 स्क्वायर, बट हमें नंबर चाहिए स्मॉलर देन 40 विच इज अ परफेक्ट स्क्वायर। सो यहाँ पे वी टेक 6 स्क्वायर यानी 36, राइट। सो माइनस 36 और 6 स्क्वायर यानी 6 इंटू 6 इज 36, राइट। सो 40 माइनस 36 बचता है 4, 96 सीधा नीचे लेके आएंगे 496, ओके। अब यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, वी नीड अ नंबर इसको मल्टीप्लाई बाय 2, यानी 6 टू जा यहाँ पे आएगा 12 और एक डैश, राइट। अब डैश का नंबर निकालने के लिए क्या, वी नीड अ नंबर इन डैश सच दैट 12 डैश मल्टीप्लाइड बाय डैश गिव्स 496, ऐसा हमें नंबर चाहिए इस डैश में, राइट। 12 डैश और 6 डैश, वी नीड 12 डैश इंटू डैश गिव्स 496, ऐसा नंबर चाहिए, राइट। तो यहाँ पे लेट अस पुट 6 डाल के देखते हैं, राइट। 126 इंटू 6 क्या आ रहा है, 126 इंटू 6 6 6 36 756 नहीं है, राइट। तो लेट अस ट्राई डैश की जगह पे 4 डाल के देखते हैं, 4 124 इंटू 4, सो यहाँ पे लिखता हूँ 124 इंटू 4 4 4 16 4 2 8 9 496। सो डैश की जगह पे नंबर कौन सा आएगा, 4। सो यहाँ पे एक 4, यहाँ पे एक 4 माइनस 496, जैसे कि 124 इंटू 4 गिव्स 496, फाइनल आंसर 0। सो योर आंसर इज स्क्वायर रूट ऑफ 4096 इज, दिस इज योर आंसर 64, ओके। और एक चीज मैंने आपको बताया कि डैश निकालने के लिए 124 मतलब 12 डैश इंटू डैश गिव्स 496, राइट। ये कभी कभी ट्रू नहीं होता, मतलब जो हमें ओरिजिनल नंबर दिया था इट इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, कभी कभी होता है। यहाँ पे 49096 परफेक्ट स्क्वायर है, सो वी नीड टू फाइंड कि आपको एक जनरलाइजेशन बता दूँ, 12
इनटू डैश की जो वैल्यू है दैट शुड बी लेस देन और इक्वल टू 496. आइडियली इट शुड बी इक्वल टू 496, बट कभी कभी लेस देन भी होता है. अगर लेस देन होगा तो रिमाइंडर में जीरो नहीं, कोई कुछ वैल्यू आएगी. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस नंबर एंड इट्स क्लोजेस्ट परफेक्ट स्क्वायर. सो स्टेप्स में 4096 कंसिडर किया. 4096 को राइट साइड से पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट है 2. ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकेंड पार्ट इस फॉर्म में लिखेंगे, राइट. पहले लेफ्ट साइड के पार्ट के ऊपर ऑपरेशन करेंगे. 40 लाइज बिटवीन टू परफेक्ट स्क्वायर्स, 36 एंड 49, दैट इज 6 स्क्वायर एंड 7 स्क्वायर. हमें छोटा वाला सिलेक्ट करना है, यहाँ जैसे 36, तो 40 माइनस 36 बिकम्स 4. 96 को वैसे नीचे ले जाएंगे, 6 6 36. ओके, तो यहाँ पे कौन सा नंबर लिखेंगे? दिस नंबर मल्टीप्लाई बाय 2, तो 12-6-. और डैश का नंबर निकालने का फॉर्मूला क्या है? 12- मल्टीप्लाई बाय डैश इज लेस देन इक्वल टू 496. इट शुड बी इक्वल टू और लेस देन. यहाँ पे व्हेन वी पुट डैश की जगह पे 4, मतलब 124 इंटू 4, वी गेट एग्जैक्टली 496. सो यहाँ पे 4 डाला, वहाँ पे 4 डाला, 496 माइनस 496 गिव्स 0. दिस इज योर आंसर 64. स्क्वायर रूट ऑफ 4096 गिव्स 64. नेक्स्ट सम इन दिस मेथड इज 729. फर्स्ट स्टेप यू ऑलरेडी नो, 729. पार्ट्स में डिवाइड कीजिए फ्रॉम द राइट, जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स 2 होनी चाहिए, फर्स्ट पार्ट सेकेंड पार्ट. इस फॉर्म में लिखिए 729, राइट. ये डैश, ये दूसरा डैश. सबसे पहले लेफ्ट के पार्ट के ऊपर ऑपरेशन करेंगे. 7 लाइज बिटवीन टू परफेक्ट स्क्वायर्स, 4 एंड 9, राइट. 4 इज 2 स्क्वायर, 9 इज 3 स्क्वायर. हमें छोटा वाला सिलेक्ट करना है जो कि है 2 स्क्वायर, राइट. सो यहाँ पे 2 इंटू 2 गिव्स 4, तो 7 माइनस 4 गिव्स 3. 29 डायरेक्ट नीचे, 3 2 9. ओके, 2 इंटू 2 गिव्स 4, राइट. अब यहाँ पे कौन सा नंबर लिखेंगे? 2 मल्टीप्लाइड बाय 2, मतलब इस नंबर को मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे, वो यहाँ पे आएगा, दैट इज 4. फिर यहाँ पे एक डैश, यहाँ पे एक डैश. डैश के साइड के डिजिट्स, ये नंबर है जो होगा डैश में, दैट विल बी सेम. तो अभी डैश हमें निकालना है, तो डैश निकालने का क्या है बेसिक थियोरी? 4-into-dash शुड बी लेस देन इक्वल टू 329. आइडियली इट शुड बी इक्वल, नहीं तो फिर लेस देन भी चलेगा. तो यहाँ पे 4-into-dash गिव्स यू 329. आइडियली इट शुड बी 329. अब यहाँ पे एक ट्रिक है, मैं आपको बता देता हूँ. जो डैश की जगह पे नंबर है, कंसिडर कीजिए दैट नंबर टू बी एक्स फॉर एग्जाम्पल. हमें ऐसे नंबर डालना है सच दैट, एक मिनट यहाँ पे लिखता हूँ, सच दैट जो डैश का नंबर समझो एक्स कंसिडर किया, x इंटू एक्स की जो वैल्यू आएगी उसका यूनिट्स प्लेस शुड बी इक्वल टू दिस नंबर का यूनिट्स प्लेस. एक ट्रिक है, 4-into-dash शुड बी लेस देन इक्वल टू 329, राइट. सो अगर हमको इक्वल करना है, मतलब 4-into-dash इफ यू हैव टू इक्वल 329, तो डैश की जगह पे ऐसे नंबर, ऐसा एक नंबर डालिए x, जैसे कि x इंटू एक्स का जो वैल्यू आएगा ना आंसर, उसका यूनिट्स प्लेस शुड बी इक्वल टू ये 9, इस नंबर का यूनिट्स प्लेस. तो यहाँ पे x की जगह पे समझो 3 डाला हमने, तो ट्राई करके देखते हैं. 43 इंटू 3, 3 3 9, 4 7 12 29. सो 3 नहीं ले सकते. और कौन सा नंबर है जिसका स्क्वायर के यूनिट्स प्लेस में 9 होता है? 7 7 7 49, वो ट्राई करके देखते हैं. 47 इंटू 7 7 7 49 4 7 4 28 29 329, राइट. सो डैश की जगह पे हम लोग डालेंगे 7. सो 4
7, 47 into 7 gives 329. Final answer as 0, remainder as 0. So your answer is 27. That is square root of 729 is 27 by division method. Okay, so division method में first step क्या है, number को side में लीजिए, right side से parts में divide करें, जैसे कि हर parts में maximum number of digits होंगे 2, यहाँ पे एक 29 एक part, 7 एक part, इस form में लिखा, पहले सबसे left part के ऊपर operation, so हमें check करना है कि left जो part है, that lies between which two perfect square numbers, उसमें से छोटा वाला select करना है, जैसे कि here 7 lies between 4 and 9, 4 is 2 square, 9 is 3 square, हमें छोटा वाला चाहिए, we select 2, so 7 minus 4, 3 बचा, 29 को सीधा नीचे लेके आएंगे, यहाँ पे कौन सा नंबर लिखेंगे, ऊपर का नंबर multiplied by 2, so 2 into 2, 4, आगे एक dash आएगा, इस 2 के आगे भी एक dash आएगा, so dash पे हम कौन सा नंबर डालेंगे, ऐसा नंबर डालेंगे, जैसे कि 4 dash into dash is less than equal to 329, ideally it should be equal to, पर equal to अगर नहीं होता है, तो less than भी चलेगा, यहाँ पे it will be equal to, so 4 dash into dash is equal to 329, dash का नंबर निकालने का मैंने trick बताया था, dash में ऐसा नंबर होना चाहिए x, जैसे कि x into x की जो value आएगी, उस value का units place should be equal to इस 329 का units place, तो यहाँ पे we tried dash की जगह पे डालने का 3, we tried 43 into 3, units place में 9 है, but it is not equal to 329. और कौन सा नंबर ले सकते हैं, 7, क्योंकि 7 7 is a 49, so 47 into 7 we tried, we got 329, so our answer जहाँ पे dash की जगह पे क्या put करना है, 7, so 47 into 7 gives 329, so 4 47, यहाँ पे भी 7, 47 into 7 gives 329, 329 minus 329 gives 0, so our answer is this, is the quotient root of 729 is 27. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 1296, इसका स्क्वायर रूट निकालना है यूजिंग डिवीजन मेथड. फर्स्ट स्टेप यू नो 1296, पार्ट्स में डिवाइड फ्रॉम द राइट सच दैट ईच पार्ट में मैक्सिमम नंबर डिजिट्स होंगे 2, फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट. ओके, नेक्स्ट स्टेप 1296 को इस फॉर्म में लिखेंगे, डिवीजन फॉर्म में, फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट. फर्स्ट ऑपरेशन सबसे लेफ्ट पार्ट के ऊपर करेंगे जो है 12. So 12 lies between which two perfect square numbers? 12 hai, okay? 9 and 16, right? 9 is 3 square, 16 is 4 square. Usme select kaun sa karenge? Chota wala. So 3 into 3, 3 into 3 is 9, to 12 minus 9, 10, 11, 12, bacha 3, right? 96 sidhe niche. अब यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा? This number multiplied by 2, तो 3 2 जा, यहाँ पे आएगा 6, फिर एक dash और एक dash. Dash का नंबर निकलेगा, criteria you know, criteria है 6 dash into dash should be less than or equal to 396. Ideally less than, ideally equal to होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो less than भी ले सकते हैं. Let us try for equal to 6 dash into dash should be equal to 396. अब dash का नंबर निकलने का मैंने आपको क्या शॉर्टकट बताया था, dash में ऐसे नंबर डालिए x, जैसे कि x into x की जो वैल्यू आएगी उसका यूनिट्स प्लेस शुड बी इक्वल टू इस नंबर का यूनिट्स प्लेस, राइट? सो कौन सा ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर जब हम करेंगे उसके यूनिट्स प्लेस में 6 आएगा? दो नंबर्स है, एक है 4, 4 4 जा 16, और एक है 6, 6 6 जा 36. लेट अस ट्राई 4, राइट? तो 4 नहीं है, वी नीड 396. लेट अस ट्राई 6, 66 into 6, 6 6 जा 36, 6 6 जा 36, 39, 396. तो 6 इज आवर नंबर, राइट? यहाँ पे आएगा 6, सो वी राइट 6, यहाँ पे भी 6, माइनस 396, दैट इज इक्वल टू 0, सो दिस इज योर आंसर 36. फाइनली वी कैन राइट स्क्वायर रूट ऑफ 1296 इज इक्वल टू 36. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2304,
first step, two parts, right? Second step, इस फॉर्म में, राइट? इसके बाद सबसे लेफ्ट के ऊपर ऑपरेशन करेंगे, लेफ्ट पार्ट के ऊपर. सो 23 कौन से दो परफेक्ट स्क्वायर्स के बीच में लाया करता है? 16 एंड 25. सो 23 विल बी 4 स्क्वायर एंड 5 स्क्वायर, राइट? हम कौन सा लेंगे? छोटा वाला. सो 4 इंटू 4 इज इक्वल टू 16. तो 23 माइनस 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. बचता है 7. 04 सीधे नीचे. ओके, यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा? दिस नंबर इंटू 2. सो 4 टू जा 8 और आएगा एक डैश, राइट? डैश की क्राइटेरिया क्या है? 8 डैश इंटू डैश शुड बी लेस देन और इक्वल टू 704, राइट? 8 डैश इंटू दिस डैश शुड बी इक्वल टू और लेस देन 704. इक्वल टू के लिए ट्राई करते हैं. 8 डैश इंटू डैश इक्वल टू 704. लेटेस्ट ट्राई. क्या मैंने कहा था डैश की जगह पे आएगा x, सच दैट x इंटू x की जो वैल्यू आएगी उसके यूनिट्स प्लेस में जो वैल्यू आएगी दैट शुड बी इक्वल टू इस आंसर के यूनिट्स प्लेस की वैल्यू, राइट? तो कौन सा ऐसा नंबर है x जिसका स्क्वायर करने पे यूनिट्स प्लेस पे वैल्यू आती है 4? 2 है, 2 टू 4. 2 ट्राई करके देखते हैं. 82 इंटू 2, 2 टू 4, 8 टू 16, 164, नहीं, राइट? हमें 704 चाहिए. दूसरा कौन सा नंबर है? 3 3 9, 4 4 16, 5 5 25, 6 6 36, 7 7 14, 8 8 8, 8 आ सकता है, राइट? 8 8 64, 64 के यूनिट प्लेस में 4 है और 704 के यूनिट प्लेस में भी 4 है. सो 8 ट्राई करके देखते हैं. 88 इंटू 8, 8 8 64, 8 64, 65, 70, 704. So 8 is right, right? X की जगह पे 8 डालेंगे तो 88 into 8 becomes 704. So यहाँ पे 8, यहाँ पे 8 minus 704 बचा 0. तो your answer is 48. So square root of 2304 is equal to 48. नेक्स्ट सम इज 4489. फर्स्ट स्टेप यू नो, टू पार्ट्स. ओके, फिर इस फॉर्म में लिखेंगे 4489. ओके, ये दो पार्ट्स, राइट? ओके, पहले सबसे लेफ्ट वाले पे ऑपरेशन करेंगे. 44 लाइज बिटवीन टू परफेक्ट स्क्वायर्स. एक है 36, एक है 49, राइट? 36 इज 6 स्क्वायर, 49 इज 7 स्क्वायर. हमें सिलेक्ट करना है छोटा वाला. सो वी सिलेक्ट 36, 6 इंटू 6 इज 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 6, 7, 8. बचा 8, 89 सीधे नीचे, 889. ओके, यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा? दिस इंटू 2, यानी कि 12, एक डैश, 6 एक डैश. डैश का क्राइटेरिया लेस देन इक्वल टू 889, फिर यहां पे एक डैश डैश. लेट अस ट्राई फॉर इक्वल टू 889, यहां पे एक डैश, यहां पर इक्वल टू के लिए ट्राई करते हैं. मैंने क्या कहा था? नंबर x, x इंटू x की जो वैल्यू आएगी उसके यूनिट स्पेस की वैल्यू शुड बी सेम एज इसके यूनिट स्पेस की वैल्यू, राइट? सो ऐसा कौन सा नंबर है जिसके यूनिट स्पेस में 9 आता है स्क्वायर करने के बाद? हमारे पास है 3 और एक है 7. 3 ट्राई करके देखते हैं. 123 इंटू 3, 3 3 इज 9, 3 2 इज 6, 3 1 इज 369, पर हमें चाहिए 889. और एक कौन सा नंबर है? 7 है, 7 7 इज 49. तो 127
into 7, 7, 7 is 49, 4, 18, 7 is 7, 8, 8, 18 and aya, to dash ki jagah pe hum dalenge 7, kyunki 127 into 7 gives 889, yahan pe aya 7, yahan pe aya 7, 889 minus 889, final mein bacha 0, our answer is 67, so square root of 4489 gives 67, this is our answer. Next sum 5776, first step parts, second step form mein likhenge 5776, division form mein, phir usse likhenge niche parts mein 76 aur 57, uske baad sabse left wale pe operation 57, so 57 lies between which two perfect square numbers, 77 is 48, 64, so 49 and 64, right, 7 7s are 49 and 8 8s are 64. Matlab 7 square and 8 square. Hum select karenge chota wala, that is 7 square, that is 49. So yaha pe 7 into 7 gives 49, to 57 minus 49. Bacha 8. Right. 76 sidhe niche. यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा 7 into 2 that is आएगा 14 तो 14 dash is 7 dash so हाँ dash की क्राइटेरिया क्या है बताई थी मैंने 14 dash into will be less than equal to 876 14 dash into dash gives less than equal to 876 first will try for is equal to so ऐसा नंबर चाहिए dash के जगह पे इसके स्क्वायर निकालेंगे तो उसके स्क्वायर के यूनिट स्पेस की जो वैल्यू है दैट शुड बी इक्वल टू 6 ऐसा कौन सा नंबर है हमारे पास है 4 4 4 16 एंड 6 6 6 36 4 ट्राई करके देखते हैं 144 into 4 4 4 16 4 4 4 4 4 16 4 4 16 17 4 4 4 576 वी नीड 876 लेट अस ट्राई नाउ 6 सो 146 into 6 6 6 is 36, 6 6 for 24, 25, 26, 27, 2 bacha, 6 for 6, 7, 8, 8, 76, right? Aage hi hame answer. So, yahan pe 6 likhenge 146 into 6 gives 8, 76, right? So, 146 into 6, 8, 76 minus hoga, bachega 0. So, our answer is 76, yani ki square root of 5776 is equal to 76. Next sum is 7921. First step parts by division. First part, second part. Okay. Uske baad form mein likhenge division form 7921. Division form. Ye parts. Sabse pehle left part ke upar operation karenge. 79 lies between 88 is 64 or 99 is 81. So 64 and 81. 64 is 8 square, 81 is 9 square. Hum select karenge chota wala 64, that is 8 square. So 8 into 8 gives 64, right? So 8 into 8, okay. 64, bachta kya hai 74, 75, 76, 77, 78, 79, bacha 15, right, aur 21 seedhe niche, 1521, okay, yahan pe kaun sa number aayega, this 8 into 2, that is 16, aur aayega ek dash, aur yahan pe bhi ek dash, ab dash nikalne ka criteria aapko pata hai, yahan pe bhi try for equal to, so 16, 521, 16 dash into dash is equal to 1521, right? So, aisa kaun sa number hai, dash ki jagah pe, jiska square karenge, to jo answer aayega, uske units place mein hoga 1. Do hi option hai hamare paas, ek hai 1, dusra hai 9, 9, 9 is 81. 9 try karke dekhte hai, 169 into 9 gives 9, 9 is 81, 6, 9 is 54, 62, 9 1s are 9, 10, 14, 15, 1, 5, 2, 1.
So our answer jo aayega dash ki jagah pe, that will be 9. So 169 into 9 is 1521. Yahan pe dalenge 9, yahan pe dalenge 9. 1521 cancel ho jayega. Bachega 0. So our answer, that is square root of 7921, is equal to 89. Next is 576. First step, two parts. A first part, second part, right? Second step, division form. 76. Okay? These two parts. Sabse pehle left part ke upar operation. 5 lies between 2 square, that is 4, and 3 square, that is 9. लेंगे हम छोटा वाला, that is 2 square, मतलब 4. So 2 into 2, 5 minus 4, बचा 1, 76 नीचे, 176. यहाँ पे क्या आएगा? 2 into 2, तो यहाँ पे आएगा 4, और एक dash, और यहाँ पे एक dash, right? Dash निकलना है, equal to condition दिखते हैं पहले, 4, 176, 4 dash into dash is equal to 176. डैश जगह पे एक नंबर आएगा x, such that x into x की जो वैल्यू आएगी उसके यूनिट स्पेस में भी होगा 6, जस्ट लाइक दिस नंबर. ऐसा कौन सा नंबर यूनिट स्पेस में 6 होता है? स्क्वायर के 4 स्क्वायर है और 6 स्क्वायर है. हम यहां पे 4 ट्राई करके देखते हैं, राइट? 44 into 4 वो होगा 16, 176, राइट? तो 4 इज राइट, यहां पे 4 आएगा क्योंकि 44 into 4 is equal to 176. यहाँ पे एक 4, यहाँ पे एक 4. 176 cancel, बचा 0. Your answer is 24. That is square root of 576 gives 24. Next sum is 1024. First step, you know, चाहिए तो आप अभी वीडियो pause कीजिए and you can solve the question. Okay, practice होनी चाहिए. You can solve the question by pausing the video और फिर मेरा answer cross check कीजिए. First step parts, first part, second part, second step, division form, okay, ये दो parts. सबसे पहले left part के ऊपर operation करेंगे, जो कि है 10, 10 lies between 3 square, यानि 9, and 4 square, यानि कि 16, हम लेंगे छोटा वाला, यानि 9, so 3, 3 is a 9, right? 10 minus 9 बचा 1, 24 सीधे नीचे, ओके? Okay? यहाँ पे क्या आएगा? 3 into 2, that is आएगा एक 6 और एक dash और यहाँ पे एक dash. Dash की पहले equal to criteria, मतलब equal to criteria follow करते हैं, 6 equal to 124, यानि 6 dash into dash equal to 124. ऐसा कोई number चाहिए dash की जगह पे x, जिसका हम square लेंगे तो उसकी unit place में आएगी 4. ऐसा कौन सा number है? 2 है, 2 2 is a 4, और 8 है, 8 8 is a 64. 2 ट्राई करके देखते हैं, 62 into 2, 2 2 is a 4, 6 2 is a 124. आया 124, तो put 2 here, 62 into 2 is 124, so यहाँ पे भी 2, 2, 124 minus 124 is equal to 0, so your answer is 32, that is square root of 1024 is equal to 32. ओके, सो स्टेप्स क्या है फिर से एक बार बता देता हूं. स्क्वायर रूट यूजिंग डिवीजन मेथड में नंबर लीजिए, उसे राइट साइड से दो पार्ट्स नहीं, कोई भी नंबर ऑफ पार्ट्स में डिवाइड कीजिए. जैसे कि हर पार्ट में मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स होंगे 2, यहां पे फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट, राइट? डिवीजन फॉर्म में लिखिए उस नंबर को. सबसे पहले लेफ्ट मोस्ट पार्ट के ऊपर ऑपरेशन करेंगे. यहां पे 10 है, सो 10 लाइज बिटवीन टू परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स, 3 स्क्वायर एंड 4 स्क्वायर, जो कि है 9 एंड 16. हम छोटा वाला लेंगे जो कि है 3 स्क्वायर. सो 3 into 3, 3 into 3 gives 9, 3 into 3 gives 9, 10 minus 9 बचा 1, 24 को सीधे नीचे लेके आएंगे, सो 124. यहां पे नंबर आएगा 6, कैसे? यहां का नंबर मल्टीप्लाइड बाय 2, 3 into 2 आया 6, आगे आएगा एक डैश, यहां पे आएगा एक डैश. डैश का बेसिक मतलब जनरल क्राइटेरिया क्या है? 6 less than equal to 124, and 6 dash into dash should be less than equal to 124. पहले equal to के लिए चेक करेंगे, यानी कि 6 dash into dash equal to 124 है कि नहीं. उसके बाद अगर equal to नहीं आया तो less than के लिए चेक करेंगे. Equal to चेक करने के लिए
इसका मैंने शॉर्टकट क्या कहा था, यहाँ पे आएगा x such that x into x की जो वैल्यू आएगी उसके यूनिट्स प्लेस की जो वैल्यू है दैट विल बी सेम एज इसके यूनिट्स प्लेस की वैल्यू, राइट। सो यहाँ पे यूनिट्स प्लेस की वैल्यू है 4, सो वी नीड x such that x into x के यूनिट प्लेस की वैल्यू शुड बी 4। दो नंबर से दो ऑप्शन है हमारे पास, एक है 2, 2 into 2 4, एक है 8, 8 into 8 64, राइट। यहाँ पे हमने पहले 2 ट्राई करके देखा, 62 into 2 आया 124, राइट, जो हमें चाहिए था 124। सो यहाँ पे हमने डाला 2, 62 into 2 is 124, 124 minus 124 बचा 0, सो दिस इज योर आंसर। ये आपका आंसर हुआ फाइनल आंसर, क्वेश्चेंट जो है 1024 का स्क्वायर रूट इज इक्वल टू 32। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है, एक स्क्वायर प्लॉट है उसका एरिया है 2304, ये उसका एरिया है, राइट, 2304 मीटर स्क्वायर, ओके, ये एरिया है स्क्वायर प्लॉट का। दिस इज योर स्क्वायर प्लॉट, फॉर एग्जांपल दिस इज योर एरिया, ओके, दिस एरिया इज 2304 मीटर स्क्वायर। यू नीड टू फाइंड द साइड ऑफ दिस प्लॉट, यानी ये साइड फाइंड करनी है, ओके, दिस इज गिवन, एरिया ऑफ द प्लॉट इज 2304 मीटर स्क्वायर, यू नीड टू फाइंड द साइड, ओके। नाउ साइड फाइंड करनी है तो लेट अस अज्यूम साइड टू बी एक्स, ओके, सो लेट साइड ऑफ द स्क्वायर प्लॉट ऑफ द स्क्वायर प्लॉट इज इक्वल टू एक्स, ओके, साइड हमने रखी एक्स, एरिया इज एक्स इंटू एक्स, राइट, स्क्वायर का साइड इंटू साइड दैट इज एक्स स्क्वायर, सो देयरफॉर एरिया विल बी इक्वल टू एक्स इंटू एक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर, और जो दी है 2304, राइट, हमें निकालना है एक्स, सो एक्स विल बी स्क्वायर रूट ऑफ 2304। तो अभी 2304 का स्क्वायर रूट निकालिए डिविजन मेथड से, यू कैन डू दैट, राइट, यू कैन पॉज द वीडियो, 2304 का स्क्वायर रूट निकालिए डिवीजन मेथड से, फिर मेरे आंसर से चेक कीजिए। हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पे 2304 है, राइट, 2304 दो पार्ट्स में लिखेंगे, ओके, विथ ईच पार्ट हैविंग मैक्सिमम टू डिजिट्स, राइट, एक पार्ट एक पार्ट, इसे इस फॉर्म में लिखेंगे 2304 डिवीजन फॉर्म में लिखेंगे, राइट, ओके, पहले सबसे लेफ्ट पार्ट के ऊपर ऑपरेशन करेंगे 23 लाइज बिटवीन विच टू परफेक्ट स्क्वायर्स, 16 and 25, राइट, 23 दोनों के बीच में लाई करता है ना, सो 16 इज 4 स्क्वायर, 25 इज 5 स्क्वायर, हम कौन सा लेंगे, छोटा वाला, दैट इज 16 और 4 स्क्वायर, सो 4 इंटू 4 इज 16, तो 23 माइनस 16 4 इंटू 4, राइट, 23 माइनस 16 क्या आता है, 7 बचता है, राइट, 7, 04 सीधे नीचे, राइट, 704, और यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, 4 इंटू 2 दैट इज 8, और आएगा एक डैश, राइट, यहाँ पे भी एक डैश, हमें क्या निकालना है इसके बाद, 8 डैश इंटू डैश शुड बी इक्वल टू 704, ये हमें निकालना है, राइट, मैंने ट्रिक क्या बताई थी, डैश की जगह पे क्या आएगा, x सच दैट x इंटू एक्स की जो वैल्यू आएगी उसके यूनिट्स प्लेस शुड बी 4। अब ऐसा कौन सा नंबर है x, वन डिजिट नंबर, जिसके स्क्वायर के यूनिट्स प्लेस में 4 आती है, एक है 2, राइट, 2 ट्राई करके देखते हैं, लेट अस ट्राई 2, यहाँ पे करते हैं 82 इंटू 2, 2 टू ज़ा 4, 8 टू ज़ा 64, सो 2 नहीं आएगा, वी नीड 704, और कौन सा है, 8 है 8, 8 8 ज़ा 64, 8 ट्राई करते हैं, 88 इंटू 8, 8 8 ज़ा 64,
8 to 64, 7704, right? So our answer here which we can put is 8. So 88 into 8 is 704. यहाँ पे डालेंगे 8, यहाँ पे डालेंगे 8. 704 minus 704, बचा 0. Your answer is 48. That is, x is equal to square root of 2304 is equal to 48. So finally we can write square of the, sorry, side of the square plot will be x, that is equal to 48. So finally, side of square plot is 48 meter. Okay, units hamesha yaad rakhiye, yahan pe area ka unit diya hai meter square, right? So finally side ka unit hoga meter. Meter hamesha aapko likhna padega, nahi to aapke marks cut honge. So since hame area diya hai meter square mein, to side ka hoga meter. 48 meters is your answer. Next question हमें दिया है, students है, 2401 students है, total students है 2401, okay, total 2401 students है, और उन students को उनकी PT teacher ने rows and columns में arrange किया है, rows and columns में arrange किया है उनको, कैसे किया है, जैसे number of rows will be always equal to number of columns. Yani, for example, number of rows हमारे पास है 4. Example, 1, 2, 3, 4. तो number of columns भी होंगे 4. ठीक है? Number of rows 4 है. 1, 2, 3, 4. तो number of columns भी होंगे 4. 1, 2, 3, 4. Okay? मैंने उल्टा कहा, देखिए, these are columns, okay, and these are rows. Number of rows 4 है, 1, 2, 3, 4, तो number of columns भी 1, 2, 3, 4. इससे हम क्या मालूम कर सकते हैं कि number of rows और number of columns same है, so total number of students inside will be number of rows into number of columns. ये देखिए, मैंने यहाँ पे consider किया 4 rows है और 4 columns है. 4 rows, 4 columns. So total number of students कितने होने चाहिए? 4 into 4, that is 16. Okay, count करके देखते हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13, 14, 15, 16. Right. So 4 rows है, 4 columns है, तो 16 बच्चे होंगे. तो x rows और x column consider किया तो कितने लोग होंगे? X into x, that is x square. Right. तो हमें निकालना है number of rows या number of columns अगर हमें निकालना है. So हम लिखेंगे let number of rows is equal to number of columns is equal to x, right? So total number of students in x number of rows and x number of columns will be x square, right? जैसे मैंने यहाँ बताया, समझो 4 rows और 4 columns है, तो total number of students is number of rows into number of columns, यानी 4 into 4, that is 16, right? So similarly, x number of rows or x number of columns ke liye, number of students will be x square. So, number of students will be equal to number of rows into number of columns. Okay, that is x into x, yani ki x square. But we know कि total number of students है 2401, right? So हम यहाँ पे लिखेंगे x square will be 2401. So x जो हमें निकलना है, that will be square root of 2401. So हम simply यहाँ पे 2401 का square root निकालेंगे division method से, right? 2401 दो parts में divide, right side से first, second. Division form में लिखेंगे, okay? Now if you want, you can pause the video right now और solve कीजिए इसे, फिर मेरे answer से tally कीजिए। तो हमें 2401 का square root निकालना है, division form में लिखा, parts बनाए, first leftmost part के ऊपर operation होगा जो है 24, we know 24 lies between two perfect squares, 16 and 25,
16 इज 4 स्क्वायर, 25 इज 5 स्क्वायर. हम लेंगे छोटा वाला दैट इज 16, राइट. सो 4 इंटू 4 विल बी 16, 24 माइनस 16, 24 माइनस 16 बचे कितने 8, 01 सीधे नीचे 801. यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, 4 इंटू 2 यानी 8, सॉरी 4 इंटू 2 8, और आएगा एक डैश, राइट, एक डैश और यहाँ पे एक डैश. हमें चाहिए 801, राइट. सो यहाँ पे क्राइटेरिया क्या है, 8 डैश इंटू डैश शुड बी इक्वल टू 801, राइट. 8 डैश इंटू डैश शुड बी 801. तो ऐसा कौन सा नंबर है, हमने क्या लिखा था, यहाँ पे डालेंगे x, तो ऐसा कौन सा नंबर होगा x, जैसे कि x इंटू x का जो आंसर आएगा उसके यूनिट्स प्लेस में होगा 1. कौन से नंबर के यूनिट्स प्लेस में 1 होता है, एक 1 होता है 1 इंटू 1 के यूनिट्स प्लेस में 1, और एक 9 होता है, 9 इंटू 9 इज 81. 9 ट्राई करके देखते हैं, ओके, लेट अस ट्राई फॉर 9. सो यहाँ पे 89 इंटू 9, ओके, 9 9 जो 81, 8 9 जो 72 और 801, ओके, 801 आ रहा है. सो यहाँ पे हम डालेंगे 9, 89 इंटू 9, राइट. सो यहाँ पे हमारा आएगा 9 और यहाँ पे 9, 801 कैंसल, बचा 0. फाइनल आंसर विल बी 49, दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ 2401 will be equal to 49. So our answer, that is number of rows or number of columns, will be 49. Therefore, number of rows or columns is 49. This is our answer. Next sum is given. A triangle ABC diya hai, where angle B is 90 degree. Triangle ABC where angle B is 90 degree, right? B 90 degree hai matlab triangle ABC right angle triangle hai, right? So let us draw that. Okay, A, B and C, aur ye B is 90 degree, okay, right? So फर्स्ट पार्ट में इसके क्या दिया है, ए बी इज 6 एंड बी सी इज 8, यू हैव टू फाइंड ए सी, राइट. अब कोई भी राइट एंगल ट्राइंगल की प्रॉपर्टी आपको पता है, पाइथागोरस थ्योरम हम अप्लाई कर सकते हैं. अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, according to Pythagoras theorem, hypotenuse square is equal to sum of squares of remaining sides, right? This is Pythagoras theorem. Hypotenuse square is equal to sum of squares of remaining sides. यहाँ पे hypotenuse है हमारा AC, right? AC is hypotenuse, right? मैं short form में लिख रहा हूँ, HYP आपको पूरा लिखना है, hypotenuse, right? AC is hypotenuse and remaining sides are AB and BC. So Pythagoras theorem से हम लिख सकते हैं AC square is equal to ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, राइट. बट ए बी इज 6 एंड बी सी इज 8, सो 6 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर, राइट. 6 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर, 6 स्क्वायर की वैल्यू क्या है, 36, 8 स्क्वायर इज 64, दोनों का सम इज 100. सो ए सी स्क्वायर इज 100, आपको निकालना है ए सी. So, AC will be square root of 100, right? आपको square root of 100 निकालना है, that will give you AC. अब square root निकालने की आपको तो बहुत methods मैंने बता दिए, prime factorization है, repeated subtraction है,
डिवीजन मेथड है, उनमें से कोई भी मेथड इस्तेमाल करके आप एसी की वैल्यू निकाल सकते हो, राइट। अभी डिवीजन मेथड से ट्राई करके देखते हैं। डिवीजन मेथड से ये लिया 100, ओके, इस फॉर्म में लिखा, पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, फर्स्ट पार्ट सेकेंड पार्ट, ओके, सबसे लेफ्ट मोस्ट पार्ट के ऊपर हम ऑपरेशन करेंगे। यहाँ पे पहले हम चेक करते थे कि वो नंबर जो है वो कौन से दो परफेक्ट स्क्वायर्स के बीच में लाया करता है, पर यहाँ पे वो करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे वन इज अ परफेक्ट स्क्वायर, वन वन ज़ा वन, राइट। तो सीधे हम ले लेंगे वन, वन इंटू वन माइनस वन, बचा जीरो, वन इंटू वन, ओके, राइट। सो वन इंटू वन हुआ, यहाँ पे फिर दो जीरो नीचे, राइट। तो अब हम यहाँ पे कौन सा नंबर लेंगे, वन मल्टीप्लाइड बाय टू, सो वन मल्टीप्लाइड बाय टू, यहाँ पे आया टू, और यहाँ पे एक डैश, और यहाँ पे भी डैश, राइट। अभी है हमारे पास जीरो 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 जीरो, ओके, जीरो इंटू जीरो हम जीरो लिख सकते हैं डायरेक्टली, राइट। यहाँ पे जीरो जीरो माइनस जीरो जीरो जीरो, बचता है जीरो, योर आंसर इज टेन। सो ए सी विल बी इक्वल टू टेन, दैट इज योर आंसर, ओके। अभी ये सब डिवीजन मेथड से करने की जरूरत भी नहीं है, आपको एक्चुअली बाहट होगा, राइट, कि 100, 10 स्क्वायर इज एक्चुअली 100, ये तो आपको ऑब्वियसली बाहट ही होगा। और डिवीजन मेथड से करने से अच्छा अगर आप इसे प्राइम, आपको मालूम भी ना हो तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन से करेंगे तो आपको इजी पड़ सकता है, ओके। प्राइम फैक्टराइजेशन से अगर करने की कोशिश की हमने तो 100 है, प्राइम फैक्टर्स 5 20 5 4 2 2 2 1, बचा 2, प्राइम फैक्टर के दो दो के ग्रुप्स, ये फर्स्ट ग्रुप है, ये सेकंड ग्रुप है, सो स्क्वायर रूट ऑफ 100 विल बी हर ग्रुप में से एक और उनका मल्टीप्लीकेशन, 5 into 2 दैट इज 10, राइट। सो ये आपके ऊपर है, आप स्क्वायर रूट कौन से मेथड से निकालते हो, इट्स अप टू यू, राइट। सो बेसिकली क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल दिया है, दो साइड्स दिए हैं, हाइपोटेनस पूछा है, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। अगर समझो इस क्वेश्चन में हमें ये दो साइड्स दिए होते, मतलब ये दो साइड की जगह पे हाइपोटेनस और बीसी दिया होता और हमें ए बी निकालना होता, फिर भी सिंपल है। अगर हमें ए बी निकालना होता तो वी कैन डू दिस वे, ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इज ए सी स्क्वायर, राइट। हमें ए बी निकालना है तो ए सी स्क्वायर माइनस बी सी स्क्वायर कीजिए, बचा ए बी स्क्वायर, राइट। सेम इसकी वैल्यू डालिए, इसकी वैल्यू डालिए, यहाँ पे जो आंसर मिलेगा उसका स्क्वायर रूट निकाल लीजिए। बेसिकली क्या है, इस टाइप के सब्स में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कीजिए, जो आपके पास चीज़ें हैं वो इनपुट कीजिए, जो बचता है उसे एक साइड में लेके आइए और उसका स्क्वायर रूट निकालिए, बस दैट्स इट, ओके। तो इस टाइप के प्रॉब्लम्स में मेन याद क्या रखना है, पाइथागोरस थ्योरम और स्क्वायर रूट निकालने के मेथड्स।